अरे अरे अरे, चलो चलो चलो, यहाँ पे देखते हैं क्या क्या खजाना छुपा है। दोस्त ने बहुत सारा खजाना छुपा दिया है। ये क्या है? ओ माय गॉड, ये देखो, ये तो मुझे शेर मिल गया। चलो चलो इसको चलाते हैं। चलो, चुक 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 चुक, शेर चला गया। अभी और देखता हूँ और क्या मिलेगा। ये क्या है? ओ माय गॉड, ये देखो, ये तो मुझे यहाँ पे एक ट्रंक मिल गया है। कितना अच्छा ट्रंक है, कितना प्यारा ट्रंक है। अरे टायर देखो इसके कितने अच्छे लग रहे हैं। ओ माय गॉड, लाइट देखो कितनी मस्त लग रही है। चलो चलो इसको चलाते हैं। चलो, अभी और देखता हूँ और क्या मिलेगा। ये क्या है? ओ माय गॉड, ये देखो, ये तो मुझे यहाँ पे एक क्या मिल गई, रेसिंग कार मिल गई है। कितनी अच्छी कार है, कितनी प्यारी कार है। चलो चलो इसको चलाते हैं। चलो, बूम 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 बूम। अभी और देखते हैं और क्या मिलने वाला है। ये क्या है? ओ माय गॉड, ये देखो, ये तो मुझे ट्रंक मिल गया है। कितना अच्छा ट्रंक है, कितना प्यारा ट्रंक है। टायर देखो कितने अच्छे लग रहे हैं। लाइट देखो कितनी अच्छी लग रही है। चलो चलो इसको चलाते हैं। चलो, ब्रूम ब्रूम ब्रूम। अभी और देखते हैं और क्या मिलने वाला है। ये क्या है? ओ माय गॉड, ये देखो, ये तो मुझे टमाटर वाली कार मिल गई है। कितनी अच्छी कार है, कितनी प्यारी कार है। अरे अरे देखो कैसे स्माइली कर रही है। चलो चलो इसको चला के देखते हैं। चलो, ब्रूम ब्रूम। और क्या मिलेगा, और क्या मिलेगा यहाँ पे। ये क्या है? ओ, ये तो रेसिंग कार लग रही है। देखो कितनी अच्छी रेसिंग कार है, कितनी अच्छी रेसिंग कार है। चलो चलो तुम लोग वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लो। ये रेसिंग कार मैं तुम्हारे घर पे भेज रहा हूँ। चलो इसको चला के देखते हैं। चलो, ब्रूम ब्रूम ब्रूम। अभी और देखते हैं और क्या मिलने वाला है। ये क्या है? ये मुझे कुछ मिला है। ओ, ये तो ऑटो रिक्शा है। देखो देखो देखो, ये कैसे चला रहा है इस रिक्शा को। ड्राइवर बैठा है इसके अंदर। अरे टायर देखो कितने अच्छे हैं। चलो चलो इसको चलाते हैं। चलो, अभी और देखते हैं और क्या मिलने वाला है। ये क्या है? ओ माय गॉड, ये देखो, ये तो मुझे ट्रैक्टर मिल गया है। देखो कितना अच्छा ट्रैक्टर है, कितना प्यारा ट्रैक्टर है, कितना अच्छा लग रहा है। चलो चलो इसको चला के देखते हैं। चलो, कट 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 कट। अभी और देखते हैं और क्या मिलने वाला है। ये क्या है? ओ माय गॉड, ये देखो, ये तो मुझे यहाँ पे एक कार मिल गई है। कितनी अच्छी कार है, कितनी प्यारी कार है। टायर देखो कितने मस्त हैं। चलो चलो तुम लोग वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लो। अरे अरे अरे, चलो चलो चलो, यहाँ पे देखते हैं क्या क्या खजाना छुपा है। दोस्त ने बहुत सारा खजाना छुपा दिया है। ये क्या है? ओ माय गॉड, ये देखो, ये तो मुझे शेर मिल गया। चलो चलो इसको चलाते हैं। चलो, चुक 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 चुक, शेर चला गया। अभी और देखता हूँ और क्या मिलेगा। ये क्या है? ओ माय गॉड, ये देखो, ये तो मुझे यहाँ पे एक ट्रंक मिल गया है। कितना अच्छा ट्रंक है, कितना प्यारा ट्रंक है। अरे टायर देखो इसके कितने अच्छे लग रहे हैं। ओ माय गॉड, लाइट देखो कितनी मस्त लग रही है। चलो चलो इसको चलाते हैं। चलो, अभी और देखता हूँ और क्या मिलेगा। ये क्या है? ओ माय गॉड, ये देखो, ये तो मुझे यहाँ पे एक क्या मिल गई, रेसिंग कार मिल गई है। कितनी अच्छी कार है, कितनी प्यारी कार है। चलो चलो इसको चलाते हैं। चलो, बूम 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 बूम। अभी और देखते हैं और क्या मिलने वाला है। ये क्या है? ओ माय गॉड, ये देखो, ये तो मुझे ट्रंक मिल गया है। कितना अच्छा ट्रंक है, कितना प्यारा ट्रंक है। टायर देखो कितने अच्छे लग रहे हैं। लाइट देखो कितनी अच्छी लग रही है। चलो चलो इसको चलाते हैं। चलो, ब्रूम ब्रूम ब्रूम। अभी और देखते हैं और क्या मिलने वाला है। ये क्या है? ओ माय गॉड, ये देखो, ये तो मुझे टमाटर वाली कार मिल गई है। कितनी अच्छी कार है, कितनी प्यारी कार है। अरे अरे देखो कैसे स्माइली कर रही है। चलो चलो इसको चला के देखते हैं। चलो, ब्रूम ब्रूम। और क्या मिलेगा, और क्या मिलेगा यहाँ पे। ये क्या है? ओ, ये तो रेसिंग कार लग रही है। देखो कितनी अच्छी रेसिंग कार है, कितनी अच्छी रेसिंग कार है। चलो चलो तुम लोग वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लो। ये रेसिंग कार मैं तुम्हारे घर पे भेज रहा हूँ। चलो इसको चला के देखते हैं। चलो, ब्रूम ब्रूम ब्रूम। अभी और देखते हैं और क्या मिलने वाला है। ये क्या है? ये मुझे कुछ मिला है।
ओ ये तो ऑटो रिक्शा है। देखो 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 ये कैसे चला रहा है इस रिक्शा को। ड्राइवर बैठा है इसके अंदर। अरे टायर देखो कितने अच्छे हैं। चलो चलो इसको चलाते हैं चलो। अभी और देखते हैं और क्या मिलने वाला है। ये क्या है? ओ माय गॉड ये देखो। ये तो मुझे ट्रैक्टर मिल गया है। देखो कितना अच्छा ट्रैक्टर है, कितना प्यारा ट्रैक्टर है, कितना अच्छा लग रहा है। चलो चलो इसको चला के देखते हैं चलो। कट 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 कट। अभी और देखते हैं और क्या मिलने वाला है। ये क्या है? ओ माय गॉड ये देखो। ये तो मुझे यहाँ पे एक कार मिल गई है। कितनी अच्छी कार है, कितनी प्यारी कार है। टायर देखो कितने मस्त हैं। चलो चलो तुम लोग वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लो। बाय बाय टाटा, मिलते हैं वीडियो में।